आखिर उंगलियां फोड़ने पर ही पॉप साउंड क्यों आता है? तो उंगलियां फोड़ने के 15 मिनट बाद ये फिर से आवाज आती है। तो ऐसा होता ही क्यों है? तो हमारी उंगलियों के जो जॉइंट्स होते हैं ना, उसके अंदर होता है एक लिक्विड जिसको कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड, जिसकी हेल्प से हमारी उंगलियां फ्रीली मूव कर सकती हैं। और जब फिंगर मूव करती है तो जॉइंट के स्पेस बढ़ जाता है, तो इसकी वजह से प्रेशर रिड्यूस हो जाता है। तो इस फ्लूइड के अंदर होती है नाइट्रोजन और कार्बन गैसेस। प्रेशर रिड्यूस होते ही ये गैस बबल बना देती है, और जब हम उंगलियां फोड़ते हैं तो ये बबल कोलैप्स हो जाते हैं और हमें पॉपिंग साउंड सुनाई देती है। इस बबल को बनने के लिए 15 मिनट का टाइम लगता है, इसलिए दोबारा आवाज नहीं आती।